हेलो गाइस, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ फायरबोल्ट का वॉच जो बहुत ही अमेजिंग वॉच है, जिसमें आपको मिल जाता है IP67 का रेटिंग, स्ट्रॉन्ग बैटरी मिल जाता है, हार्ट रेट का भी ऑप्शन मिल जाता है, मल्टीपल ऑप्शन मिल जाता है, प्लस इसके अंदर आपको म्यूजिक कंट्रोल का भी ऑप्शन मिल जाता है। इसका जो डिस्प्ले है ये एमोलेड डिस्प्ले है और कॉल नोटिफिकेशन का भी ऑप्शन मिल जाता है। बहुत ही अमेजिंग प्राइस में आपको मिलेगा। प्लस ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताना। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब कर लेना और व्यू प्रोडक्ट पे जाके प्राइस लिस्ट चेक कर लेना। ऑफर चालू है। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।